हेलो फ्रेंड्स, इस सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। जो दोस्तों ने पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। नमस्कार दोस्तों, आज एक नया फोटो देखेंगे। देखिए, ये टीवी में कलर सब सही है, लेकिन यहाँ से ग्रीन कलर का बॉर्डर टाइप का आ गया है, कलर पेज। तो इसको हम लोग क्या करते हैं, ये ज़्यादातर बरसात और ठंड के मौसम में आता है ज़्यादातर ये प्रॉब्लम, कलर पेज। हम लोग इसको ना मैग्नेट के हेल्प से हम लोग इसको बहुत टाइम टेकअप लेता है, लेकिन ऐसा घुमा के उस कलर को सेट करते हैं। ठीक है, आज मैं इजी से कैसे इस काम को कर सकते हैं, बहुत सरल बहुत सुविधा से कैसे कर सकते हैं, आज हम उसके ऊपर देखेंगे। कैसे करने से बहुत आसान से प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। ठीक है, मैंने ऑलरेडी ओपन कर दिया हूँ। इसमें ज़्यादा कुछ मुश्किल काम नहीं है, इसमें सिंपल सा काम है। हमारा ये जो पिक्चर ट्यूब में जो कोयल लगे रहता है, कोयल एक बने रहता है, वो पीटीसी में लगे रहता है। यहाँ पे देखिए, ये पीटीसी कोयल में जो लगे रहता है दो तार हमारा पिक्चर ट्यूब का, उस तार में मैं सीरीज बल्ब लगा के दिखाता हूँ आपको। मैं यहाँ पे सीरीज बल्ब का कनेक्शन कर दे रहा हूँ। ठीक है, सीरीज बल्ब से दो तार यहाँ पे डाल दिया। ये है सीरीज बल्ब। मैं सीरीज बल्ब का कनेक्शन को देता हूँ। जब बल्ब जल जाएगा उसके बाद स्विच ऑफ कर देना है। ठीक है, ठीक है, जल गया। मैं ऑफ कर दिया स्विच को। इसके बाद वो कलर पैच ठीक हो जाएगा। लेकिन इसके बाद ना हम लोग ये पीटीसी कोयल को बदल देने से बहुत अच्छा रहेगा। नहीं तो एक कोयल ख़राब रहेगा तो फिर से आ सकता है वो प्रॉब्लम। ठीक है, मैं पीटीसी कोयल का वायर दे दिया। अब टीवी को चालू करके देखेंगे कलर पच आएगा कि नहीं। देखिए, ये पास ग्रीन कलर का बटर पड़ रहा था, ग्रीन कलर का कलर पेज था, वो अभी सही हो गया है। देखिए, तो इस तरह आसानी से हम लोग कलर पेज को निकाल सकते हैं।
ठीक है। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और मेरा वीडियो देखते रहिए। ऐसा अच्छा फॉल्ट फाइंडिंग लेके आते रहूँगा।